आज मैं अपने नाम का एक लॉकेट बनाऊंगी। ये क्या दादी, ये तू क्या बना रही है? ये तो मैं ऐसे ही फाड़ दूंगा। ऊ ऊ, तुमने ऐसा क्यों किया? बे- अरे दादी, क्या हुआ? अरे बेटा, उसने मेरा लॉकेट तोड़ दिया। दादी, तुम टेंशन मत लो, मैं अभी तुम्हारे लिए बहुत ही शानदार लॉकेट बनाकर लाती हूँ। तब तक मैं ये बनाकर लाती हूँ। तब तक वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करें। ये लो दादी, फिर आप इसे लगा लो। ठीक है बेटा। थैंक यू बेटा।